कभी सोचा है जब तेज भागती हुई सुपर बाइक अचानक रुक जाए तो भी आप कैसे संभल जाते हो? तो ये सब होता है एबीएस की वजह से। जी हाँ, एबीएस यानी एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम। ये सिस्टम आपकी बाइक को ज्यादा सेफ बनाता है। मान लो आपने अचानक ब्रेक लगा दी तो एबीएस आपके टायरों को लॉक होने से रोकेगा, मतलब बाइक स्किड नहीं होगी। इससे आपको बाइक पर बेहतर कंट्रोल मिलता है और एक्सीडेंट होने के चांस भी कम हो जाते हैं। तो सोचो ना, आपकी राइड कितनी स्मूथ और सेफ बन सकती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और सुपर बाइक्स के ऐसे ही मजेदार फैक्ट्स जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहो। थैंक यू।